हेलो दोस्तों, आप कैसे हो। मेरा नाम मोहन है। मैं कॉमेडी वीडियो बनाता हूँ। पहले मुझे भी यूट्यूब के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं था। जैसे मैं क्या करता था, जैसे मुझे कहीं से भी साउंड इफ़ेक्ट मिलता था वहाँ से अपनी वीडियो में लगा देता था, जिससे मेरी वीडियो में कॉपीराइट आ जाता था। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि नो साउंड या नो कॉपीराइट साउंड कहाँ से डाउनलोड करें। मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है और वहाँ पर आपको myinstant.com डाउनलोड करना है या टाइप करना है। आपको पहले वाली साइट पर जाना है। आपके सामने बहुत सारे नो कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। आप यहां से कोई सा भी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। आपको ये भी बता देता हूं कि आपको ये साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड करने हैं। आपको सबसे पहले 3 ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको लास्ट वाले तीर के निशान पर क्लिक करना है और वहां से आपका साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा और आप अपनी वीडियो में लगा सकते हैं, जिससे कि आपकी वीडियो में कॉपीराइट नहीं आएगा। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आप कैसे हो। मेरा नाम मोहन है। मैं कॉमेडी वीडियो बनाता हूँ। पहले मुझे भी यूट्यूब के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं था। जैसे मैं क्या करता था, जैसे मुझे कहीं से भी साउंड इफेक्ट मिलता था वहाँ से अपनी वीडियो में लगा देता था। आपके सामने बहुत सारे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। आप यहां से कोई सा भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। तो आइए मैं आपको बताता हूं कि नो साउंड इफेक्ट कॉपीराइट कहां से डाउनलोड करें। मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहे और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम में जाना है, वहाँ पर माई इंस्टेंट डाउनलोड करना है और सबसे पहले आपको जो साइट मिलेगी उस पर क्लिक करना है।